Myself, I am Dr. Artesha from JG College of Commerce, head of the department statistics. Today, we are going to learn the semester 6 unit number 4, that is matrix. And this unit, when it is asked in your question paper, it will consist of 7 marks theory question and 7 marks your practical question. Fine. So you might have got the idea what importance of this chapter is. We start with the chapter now. What do you mean by a matrix? A matrix is the arrangement of the numbers in rows and columns, and these numbers are written in a bracket. Let us have an example. Suppose there is a matrix A. This is the bracket. It is consisting of numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. So now you can see over here that there are 3 numbers in a horizontal line and there are 3 numbers in a vertical line. Now these horizontal lines are known as rows and these vertical lines are known as columns. So now you might have understood what do we mean by a row and what do we mean by a column. Once again, for your clarification, row is the horizontal arrangement and column is the vertical arrangement. Now, there are 3 numbers in the horizontal line and there are 3 numbers in the vertical line. This means the identity of the matrix is a 3x3 matrix. Because there are 3 rows and there are 3 columns. Now, note that if you are writing the identity of a matrix, the row numbers are always written first, which means there are 3 rows and the column numbers are written second, which means again 3 columns. So, in other words, we can say that the order of the matrix is 3x3 matrix. Now, when I say a 3x3 matrix, which means that it is a square matrix because there are equal number of rows and equal number of columns. So, friends, we were discussing the different types of matrices from which the first one example has been written over here. Now you can see that how many rows are there and how many columns are there. There are 1, 2, 3, 4 and 5 rows. So my order will be 5 rows and there is only 1 column into 1. So the order of the matrix is 5x1. Now this matrix is identified as a column matrix. There is only 1 column. Hence, this matrix is identified as a column matrix. The second type of matrix is, we have a number 1, 2, 3, 4 and 5.
suppose this is the matrix, we first consider or find the order. How many rows do we have over here? 1. How many columns do we have? 1, 2, 3, 4 and 5. So what will be the order? The order will be 1 cross 5. Which means that there is 1 row and there are 5 columns. The type of the matrix is known as a row matrix. You can see that the number of rows and columns are not equal over here. Okay. The third is A is equal to 0, 0, 0, 0, 0, 0. Now you can see that all the elements of the matrix are 0 over here. Order does not matter over here as all the elements are 0. So this matrix is known as a zero matrix. We need not write into the bracket. We can simply write it as a zero. The fourth type of matrix is identity matrix. Now, before I go to the identity matrix, I would like to specify a word. Identity matrix are always a square matrix. The number of rows and the number of columns are always equal. Suppose I have a matrix A 1 0 0 0 1 0 0 0 1. You can see over here that all the elements are 0 except your diagonal. Diagonal, that is the first element, the second element of the second row and the third element of the third row. They are 1 and the remaining elements are 0. This is known as an identity matrix of order 3 cross 3. Once again, note that children, that the identity matrix is always a square matrix, which means it can be 2 cross 2, it can be 3 cross 3, it can be 4 cross 4, so and so forth. The next type is symmetric matrix. Now, what do we mean by a symmetric matrix? Again, symmetric matrix will be a square matrix. And in that matrix, the elements changing their position will be same. Like, A is equal to 1, 2, 5, 2, 6, 8, 5, 8 and 9. Now you can see that here the position is first row, second column. So we name it as A12. Here the position is second row and first column. So, it is A21. Now, you can see that their positions have changed. 1-2 has become 2-1. And when this is the situation, you can see that both the elements are same. This type of matrix where the elements changing their position are same is known as a symmetric matrix. You can further see over here, the position is A13, A31. First row, third column. Third row, first column. And A23,
A32. A is not the number, A is the identification of the position. So here it is second row third column, and here it is third row second column. The other way to identify a symmetric matrix is if I make the transpose. What do you mean by transpose? Transpose means it is row converted into column or column converted into row. So if I transpose this matrix, it is written as A transpose. What will happen? Can you tell me? Yes, true. Your first row will become first column. So it is 1, 2, 5. Your second row will become second column. So it is 2, 6, 8. And your third row will become third column. So it is 5, 8 and 9. You can see over here, there is no change in the construction of both the matrices, which means that when your original matrix and the transpose matrix are same, the original matrix is known as a symmetric matrix. The same thing can be applied for a skew symmetric matrix, which is the next type of a matrix. Now, in skew symmetric matrix, there is a small difference. Symmetric and skew symmetric are parallel to each other, but with a minor difference. In symmetric, the sign of the elements is same, whereas in skew symmetric, the sign of the elements will be opposite. So, if one element is plus, the second element will be minus with the position reversed. So, if I write minus 2 over here, now you can see that A12 is a minus value and A21 is a plus value. So, there is only change of sign, but no change of value. Similarly, I can have minus 5 over here. So, A31 is minus, but A13 is plus. Opposite sign again. Similarly, if I have a minus sign over here, A23 is minus, A32 is plus. So, symmetric and skew symmetric are parallel with the only difference of sign in their values. That means, if it is a symmetric matrix, A is equal to A transpose. But if it is a skew symmetric matrix, then A is equal to A transpose with minus sign. So these are few type of matrices. Now we have one major type of matrix which is known as equal matrix. Now, what do we mean by equal matrices? Equal matrices ka matlab hota hai, jab do matrix aapke paas hai, dono ka order bhi same hai aur dono ke elements bhi same hai. Let us take an example. So, I was explaining you that the another major type of matrix is the equal matrices. Equal matrices, what did I say? I said that in equal matrices, the elements are also same and the order is also same. Let us take the example. Suppose I have a matrix A, which is 1, 4, 7 and 9. Another matrix B, which is also 1, 4, 7 and 9. Now you can see over here that the elements in their respective positions
are same. That is, first element is 1. Here also first element is 1. Second element is 4. Here also it is 4. The third element is 7. Here also it is 7. And the fourth one is 9. Here also it is 9. जिसका मतलब हुआ कि हमारे सारे values जो है वो equal है. और order की बात करें तो इसका order क्या होगा? 2x2. इसका भी order 2x2. This is very important because equal matrices is the most important type of matrix. इसके साथ मैंने आपको transpose भी सिखाया. Transpose में क्या सिखाया था मैंने? Transpose में ये सिखाया था मैंने कि आप जो row होती है उसको column बना लो, या आप जो column है उनको row बना लो. तो वो बन जाता है a transpose of the given matrix. Now, I would like to ask you one question. What are the different operations that you apply to numbers? Mathematics में numbers को कौन से operation आप लगाते हो? तो आप 4 operations लगाते हो. Plus, minus, multiplication और division. ये जो 4 operations हैं, वही 4 operations आप matrix को भी लगा सकते हो. कैसे? So, first of all, we repeat again. What are the 4 operations? Addition, subtraction, multiplication and division. These are the 4 operations. कैसे करते हैं हम? Suppose I have 2 numbers. It is 1 plus 2 which is equal to 3. Similarly, 5 minus 4 which is equal to 1. The third operation is multiplication. 6 into 1 is equal to 6. And the fourth operation, that is 10 divided by 2 which will be equal to 5. जैसे हमने numbers के ऊपर operations apply किए हैं, वैसे ही हम matrix में भी apply कर सकते हैं. Let us start with the addition and subtraction. मैंने आपको equal matrices समझाया था, वो यहाँ पे अब apply होने वाला है. आप दो matrices का addition या subtraction तभी कर सकते हो जब वो दोनों same order के matrices हो. अगर दोनों matrices का order same नहीं है, तो आप ना addition कर सकते हो, ना subtraction. Let us take the example. So, I was discussing about the different operations. पहला operation हम करेंगे addition और subtraction. मैंने दोनों को साथ इसमें इसलिए लिया है ताकि आपको पता चले कि addition और subtraction का method same है. आप addition plus sign होगा तो addition करोगे, minus sign होगा तो subtraction करोगे. दोनों का method same रहेगा. Fine? Okay. We have matrix A which is 1, 6, 8 and 10. We have matrix B which is 7, 5, 3 and 1. आप देख सकते हो यहाँ पे कि मैंने छोटे से छोटा matrix लिया है. But it has to be of any order. यहाँ पे मैंने square लिया है. आप किसी भी order का matrix add कर सकते हो, subtract कर सकते हो, पर ध्यान क्या रखना है आपको? ध्यान ये रखना है कि दोनों के order same होने चाहिए. इसके अलावा कोई constraint नहीं है दो matrix के addition और subtraction में. If I want to add A, so here we have 2 matrices. I repeat once again, दोनों का order same होना चाहिए, square होना जरूरी नहीं है. Square हो भी सकता है, square नहीं भी हो सकता है. Simply उनके rows और columns के number same होने चाहिए.
यहाँ पे मैंने लिया है स्क्वायर मैट्रिक्स. सो नाउ इफ आई वॉन्ट टू एड दीज टू मैट्राइसिस वॉट शुड आई डू. ए प्लस बी इज इक्वल टू, जो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स हैं उनका हम एडिशन करते हैं. व्हाट डू मीन बाय करस्पॉन्डिंग? पोजिशन करस्पॉन्डिंग. ये पहली पोजिशन पे है, ये भी पहली पोजिशन पे है, दोनों को ऐड करेंगे सो इट विल बी 7 प्लस 1 विच इज इक्वल टू 8. सिमिलरली ये सेकेंड पोजिशन में है, ये भी सेकेंड पोजिशन में है, सो 6 प्लस 5 विल बी इक्वल टू 11. लेट अस कंसीडर द सेकेंड रो. फर्स्ट पोजिशन सेकेंड रो 8, फर्स्ट पोजिशन सेकेंड रो 3, 8 प्लस 3 इट इज 11. Where were we? We were at the multiplication of two matrices. मुझे आपको ये बताना है कि दो matrices से ज्यादा आप multiplication एक साथ नहीं कर सकते, और इस multiplication के लिए आपके पास एक condition है. वो condition ये है कि अगर आपका एक matrix है m क्रॉस n ऑर्डर का, यानी कि m रोज और n कॉलम्स, और दूसरा मैट्रिक्स है b विच इज n क्रॉस p, देर आर n रोज एंड p कॉलम्स. अब आप देख सकते हो कि पहले मैट्रिक्स में कितने रोज हैं? m रोज और n कॉलम्स. दूसरे मैट्रिक्स में क्या है? n रोज और p कॉलम्स. तो अगर ये कंडीशन आपकी मैट्रिसेस में सेटिस्फाई होती है तो ही दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है. लेट अस हैव ए इंटू बी इज इक्वल टू, ये जो आपके नंबर ऑफ कॉलम्स हैं और ये जो नंबर ऑफ रोज हैं, इनको अगर आप डिलीट करो या अभी भूल जाओ तो आपका नेक्स्ट ऑर्डर क्या मिलेगा मैट्रिक्स का? इट विल बी एम क्रॉस पी, यानी कि एम रोज और पी कॉलम्स. लेट अस टेक वन एग्जाम्पल फॉर दैट, तो आपको ज्यादा समझ में आएगा. एक एग्जाम्पल से आपको ज्यादा समझाने की मैं कोशिश करती हूँ. ए इज इक्वल टू 1, 2, 3, 4, 5 और 6. क्या ऑर्डर है इसका? इसका ऑर्डर है देर आर टू रोज एंड थ्री कॉलम्स, सो इट इज 2 क्रॉस 3. एक दूसरा मैट्रिक्स हम लेते हैं बी विच इज 5, 8, 3, 6, 1, 10. क्या है इसका ऑर्डर? देर आर थ्री रोज एंड टू कॉलम्स, इज इट? सो हियर इट विल बी 3 क्रॉस 2. तो जो मैंने कंडीशन आपको बताई थी उस हिसाब से क्या इनका मल्टीप्लीकेशन हो सकता है? लेट अस चेक इट आउट. हो सकता है. कंडीशन थी पहले मैट्रिक्स की कॉलम्स और दूसरे मैट्रिक्स की रोज दोनों सेम है यहां पे, मतलब इनका मल्टीप्लिकेशन हो सकता है. कैसे? ए इंटू बी इज इक्वल टू 1, 2, 3, 4, 5, 6 मल्टीप्लाइड बाय 5, 8, 3, 6, 1 एंड. अब मल्टीप्लीकेशन कैसे करें? तो मल्टीप्लीकेशन के लिए आपको पहले रो के एलिमेंट्स को, यानी कि पहले मैट्रिक्स के पहले रो के एलिमेंट्स को दूसरे मैट्रिक्स के कॉलम एलिमेंट्स से मल्टीप्लाई करना है. कैसे मल्टीप्लाई करना है? अकॉर्डिंग टू देयर पोजीशन.
उनकी जो जगह है उसी जगह का दूसरा मैट्रिक्स एलिमेंट जो है उन दोनों में मल्टीप्लिकेशन करना है. लेट अस हैव द आंसर ओवर हियर. सो दिस विल बी इक्वल टू, पहले मैट्रिक्स का पहला एलिमेंट क्या है, वन. पहले दूसरे मैट्रिक्स का पहला एलिमेंट क्या है, फाइव. तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन हम करें, वन इंटू फाइव इज इक्वल टू फाइव. पहले मैट्रिक्स का पहले रो का दूसरा एलिमेंट क्या है, टू. और दूसरे मैट्रिक्स का दूसरा एलिमेंट क्या है, एट. सो इट इज टू इंटू एट, दैट विल बी सिक्सटीन. And the third element, 3 into 3, which will be equal to 9. See, very carefully and with full focus, if you do this multiplication, it will be very easy, not confusing for you. Once again, I repeat, 1 into 5, 2 into 8, and 3 into पहले रो को हमने पहले कॉलम से मल्टीप्लाई कर लिया, दूसरा कॉलम भी है यहां पे, तो उसको दूसरे कॉलम से भी मल्टीप्लाई करेंगे. सो इट विल बी सेम वे, 1 इंटू 6, यस. सो इट विल बी 6, 2 इंटू 1 जो हो जाएगा 2, और 3 इंटू 10 हो जाएगा 30. I hope now you are clear. Yes. Same way, पहला रो का हमने सारा मल्टीप्लीकेशन कर लिया, तो उसके बाद दूसरे रो की बारी आती है. तो दूसरे रो को क्या करोगे आप, दूसरे रो को भी उसी तरह से करोगे. सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम एलिमेंट्स मल्टीप्लीकेशन, सेकेंड रो सेकेंड कॉलम एलिमेंट्स मल्टीप्लीकेशन. So, ये हो जाएगा 4 into 5, that comes to 20, 5 into 8, that comes to 40, and 6 into 3 comes to 18. I hope now it is much clearer, is it? Yes. Second row, second column multiplication. So, 4 into 6, 24. 5 into 1 will be 5, and 6 into 10 will be 60. तो इस तरह से आप मल्टीप्लीकेशन कर सकते हो. वंस अगेन जस्ट हैव अ लुक एट दिस रिजल्ट्स. फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, एंड सेकेंड रो सेकेंड. The totals that we obtain over here will be the resultant matrix. अब जब हम numbers को multiply करते हैं तो 2 into 5 करो या 5 into 2 करो, दोनों का answer same आता है, दोनों possible भी है. This is not applicable to the matrices. दोनों का multiplication यानी कि A into B possible हो सकता है, B into A अगर पॉसिबल हो सकता है, तो दोनों के आंसर सेम हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते. सो विथ द नंबर्स वी हैव द सेम आंसर. इफ यू मल्टीप्लाई द कॉन्ट्रा द इनवर्सिंग वैल्यूज, बट फॉर द मैट्राइसिस इट इज नॉट ट्रू. फिर से एक बार मैं आपको सब बताती हूं कि A into B पॉसिबल हो सकता है, अगर B into A भी पॉसिबल हो सकता है, तो ये जरूरी नहीं है कि दोनों का आंसर सेम होगा. कंडीशन हमारे पास क्या है मल्टीप्लीकेशन के लिए, मल्टीप्लीकेशन के लिए हमारे पास कंडीशन है पहले मैट्रिक्स के कॉलम्स और दूसरे मैट्रिक्स के रोज, ये दोनों सेम होने चाहिए. लेट अस टेक द सेम एग्जाम्पल एंड फाइंड आउट इज बी ए पॉसिबल. लेट अस चेक. सो वी वर लाइक
इनटू द मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू मैट्रिसेस. मैं आपको ये बता रही थी कि अगर ए बी पॉसिबल है तो बी ए क्या पॉसिबल, पहले ये देखना है. और अगर बी ए पॉसिबल है तो दोनों के आंसर सेम हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते. लेट अस चेक विद द सेम एग्जाम्पल. बी इज अ 3x2, ए इज अ 2x3. आपके पास कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि पहले मैट्रिक्स के कॉलम्स और दूसरे मैट्रिक्स के रोज दोनों सेम है. यहां पे देखो दोनों की वैल्यू सेम है, मतलब अगर ये एग्जाम्पल हमने लिया है तो ए बी पॉसिबल था, उसी तरह बी ए भी पॉसिबल होगा, पर दोनों के आंसर अलग अलग होंगे. इसका आंसर क्या हो सकता है? लेट अस फाइंड आउट. सो हाउ डू वी राइट डाउन? इट इज 5, 8, 3, 6, 1, 10 इंटू 1, 2, 3, 4, 5 and 6. आपको समझाया था मैंने क्या करना है, हमें पहले रो को पहले कॉलम से मल्टीप्लाई करना है, पहले रो को दूसरे कॉलम से मल्टीप्लाई करना है और पहले रो को तीसरे कॉलम से मल्टीप्लाई करना है. सो दिस विल बी फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, सब्सिक्वेंटली सेकेंड कॉलम एंड देन द थर्ड कॉलम. लेट अस हैव द आंसर. So this will be equal to 5 into 1, 6 into 4. What is 5 into 1? 5 and 6 into 4, 24. तो पहले रो का मल्टीप्लीकेशन हो गया पहले कॉलम के साथ. अब पहले रो का मल्टीप्लीकेशन किसके साथ करेंगे? दूसरे कॉलम के साथ. तो 5 into 2, it is 10 and 6 into 5, इट इज 30. ठीक है, अब हमारा पहला रो किसके साथ मल्टीप्लाई होगा? थर्ड कॉलम के साथ. तो 5 into 3 विल बी 15 एंड 6 into 6 विल बी 36. सो इन शॉर्ट आई हैव ऑलरेडी मल्टीप्लाइड माई फर्स्ट रो विद द फर्स्ट कॉलम, दिस इज द आंसर. सेकेंड कॉलम आंसर, थर्ड कॉलम आंसर. टोटल यू कैन डू इट ऑन द कैलकुलेटर्स. अब कौन सा, किसकी बारी आएगी? अब आएगी सेकेंड रो की बारी. मेथड वही रहेगा, सेकेंड रो को फर्स्ट कॉलम के साथ, सेकेंड रो को सेकेंड कॉलम के साथ और उसी तरह थर्ड कॉलम के साथ. सो इट विल बी सेकेंड रो 8 into 1, 8, 1 into 4, 4. सेकेंड रो सेकेंड कॉलम 8 into 2 इज 16 एंड 1 into 5 इज 5. प्लीज डोंट मेक मिस्टेक ओवर हियर. बहुत शांति से आपको मल्टीप्लीकेशन करना है. अगर आपको शॉर्टकट में मैं समझाऊं तो ये उल्टा एल है. आप देखो पहले आपका रो जाएगा और फिर कॉलम जाएगा. क्लियर? ओके, नाउ कम सेकेंड रो एंड थर्ड कॉलम. 8 into 3, 24. 1 into 6 is 6. ओके, अब थर्ड रो की बारी है. सो इट इज थर्ड रो एंड फर्स्ट कॉलम सेकेंड कॉलम थर्ड कॉलम 1 by 1. थर्ड रो का फर्स्ट कॉलम के साथ करेंगे 3 into 1 is 3 एंड 4 into 10 is 40. थर्ड रो का सेकेंड कॉलम के साथ 3 into 2 is 6 एंड 10 into 5 is 50. सो इट इज 6 plus 50. थर्ड रो का थर्ड कॉलम के साथ, सो इट इज 3 into 3, 9 and 10 into 6 is 60. So it is 9 plus 60. I hope you are clear now. देखा आपने?
कि आपने जो ए बी किया था उसका आंसर अलग था और आपने जो बी ए किया है उसका भी आंसर अलग है. विच मीन्स द कंक्लूजन इज दैट ए बी एंड बी ए इफ पॉसिबल मे हैव द सेम आंसर मे नॉट हैव द सेम आंसर. क्लियर? आई होप द मल्टीप्लीकेशन इज क्लियर टू यू. सो यू हैव लर्न थ्री ऑपरेशन नाउ. आपने तीन ऑपरेशन यहां पे सीखे, प्लस माइनस एंड मल्टीप्लीकेशन. चौथा ऑपरेशन कौन सा था? डिविजन. पर मैट्राइसिस के केस में डिविजन पॉसिबल नहीं होता है, उसके बदले इनवर्स वर्ड आता है. हाउ? अगर मैं मैट्रिक्स ए और बी को डिवाइड करूं तो इसका ऑर्डर अलग होगा, बी का ऑर्डर अलग होगा, और दोनों को डिवाइड कैसे करोगे? सो हियर आई विल इंट्रोड्यूस अ न्यू कंसेप्ट दैट इज नोन एज इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स. ओके, सो दिस कैन बी रिटर्न एज ए इंटू बी इनवर्स. जो आपका डिनोमिनेटर का मैट्रिक्स है वो न्यूमरेटर में चला जाता है और पावर बन जाता है माइनस वन. नाउ हाउ टू गेट द इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स? द इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट हैज गॉट थ्री स्टेप्स ओवर हियर. आपके इनवर्स कैलकुलेशन तीन स्टेप्स में डिवाइडेड है. पहला डिटर्मिनेंट ऑफ अ मैट्रिक्स. मैं बताऊंगी आपको कि डिटर्मिनेंट का मतलब क्या होता है. दूसरा द कोफैक्टर ऑफ द मैट्रिक्स. और तीसरा एडजॉइंट ऑफ अ मैट्रिक्स. यानी तीन चीजें आपको पहले यहां पे सीखनी है. डिटर्मिनेंट क्या है और कैसे आता है, कोफैक्टर कैसे कैलकुलेट करना है और एडजॉइंट कैसे करना है. उसके बाद सिर्फ फॉर्मूला लगा के आप इनवर्स कैलकुलेट कर सकते हो. लेट अस टेक द एग्जांपल. सपोज ए इज इक्वल टू 1, 2, 10, 4, 5, 9, 8, 6 and 3. ये है आपका मैट्रिक्स. अब इसका अगर मुझे इनवर्स कैलकुलेट करना है, ध्यान में रखो इनवर्स के लिए भी आपका मैट्रिक्स स्क्वायर मैट्रिक्स होना चाहिए. व्हाट डू मीन बाय स्क्वायर मैट्रिक्स? स्क्वायर मैट्रिक्स का मतलब है आपके रोज मैट्रिक्स के अंदर और कॉलम्स के नंबर सेम होने चाहिए. सो द फर्स्ट थिंग इज फाइंडिंग आउट द डिटर्मिनेंट. अब मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट के बीच में एक माइनर सा फर्क है. व्हाट इज दैट डिफरेंस? दैट डिफरेंस इज द मैट्रिक्स इज रिटन इन अ ब्रैकेट, यू कैन सी ओवर हियर, एंड द डिटर्मिनेंट इज रिटन इन अ मोड. मोड का मतलब टू स्ट्रेट लाइंस. सो इफ आई वॉन्ट टू राइट डाउन डिटर्मिनेंट ऑफ द मैट्रिक्स, इट विल बी 1, 2, 10, 4, 5, 9, 8, 6 and 3. You can see the difference over here. Matrix is written in a bracket and the determinant is written in mode. अब इसका value कैसे find करना है? तो दूसरा point matrix और determinant के बीच में difference का है कि matrix bracket में होता है जिसका value आप नहीं calculate कर सकते, और डिटर्मिनेंट दो स्ट्रेट लाइन या मोड के बीच में लिखा जाता है और उसका वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो. तो कैसे कैलकुलेट करोगे वैल्यू? नाउ बी केयरफुल. आपका जो फर्स्ट रो एलिमेंट्स हैं, वो फर्स्ट रो एलिमेंट्स को आप उनके कोफैक्टर से मल्टीप्लाई करोगे, वो बन जाता है आपका डिटर्मिनेंट वैल्यू. मैंने एक नया वर्ड यहां पे दे दिया आपको, कोफैक्टर. कोफैक्टर का मतलब है जिस एलिमेंट के लिए कोफैक्टर मुझे कैलकुलेट करना है
उसकी रो और कॉलम अगर मैं इग्नोर करूं और जो बाकी के एलिमेंट्स हैं उनका कैलकुलेशन करूं, तो वो होता है को फैक्टर ऑफ दैट एलिमेंट. लेट अस चेक ओवर हियर. मेरा फर्स्ट रो का एलिमेंट्स क्या है? 1, 2 and 10. सो दिस विल बी इक्वल टू फर्स्ट एलिमेंट 1 इंटू इट्स कोफैक्टर, सेकेंड एलिमेंट 2 इंटू इट्स कोफैक्टर, थर्ड एलिमेंट 10 इंटू इट्स कोफैक्टर. अब ये मैंने यहां पे जगह क्यों छोड़ी है? मैंने जगह इसलिए छोड़ी है कि इनके बीच में साइन आएगी. तो साइन के लिए आप याद रखोगे, पहला साइन प्लस का रहेगा, दूसरा साइन माइनस का रहेगा और तीसरा साइन प्लस का रहेगा. इट इज ऑल्टरनेट, स्टार्ट्स विद प्लस माइनस प्लस. आपके सिलेबस में 3x3 से ज्यादा मैट्रिक्स स्क्वायर मैट्रिक्स का ऑर्डर नहीं है. अगर 4x4 हुआ तो आपका साइन होगा प्लस माइनस प्लस माइनस, बट यू हैव ओनली 3x3 ऑर्डर मैट्राइसिस इन योर सिलेबस. फाइन, अब कोफैक्टर की बारी है. तो कोफैक्टर के लिए मैंने आपको क्या कहा था अभी, कि जिस एलिमेंट का आप कोफैक्टर कैलकुलेट करोगे उस एलिमेंट को जिस रो और कॉलम में सिचुएटेड है वो इग्नोर करो. लाइक 1 है, 1 कहाँ है आपका? यहाँ पे. तो आप फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को हाइड कर दो तो क्या बचेगा आपके पास? 5, 9, 6, 3. सो इट इज 5, 9, 6 and 3. आई होप यू आर क्लियर. यस. अब आता है सेकेंड एलिमेंट. सेकेंड एलिमेंट कहाँ पे है? वो है पहले रो और सेकेंड कॉलम में. तो अगर मैं ये हाइड कर दूं तो क्या बचेगा? 4, 9, 8 and 3. सो आई राइट डाउन ओवर हियर 4, 9, 8, 3. और तीसरा एलिमेंट क्या है आपका? 10. 10 कहाँ पे सिचुएटेड है? फर्स्ट रो थर्ड कॉलम. तो इन दोनों को अगर हम हाइड कर दें तो क्या रहेगा हमारे पास? 4, 5, 8 and 6. यस. सो इट इज 4, 5, 8 and 6. आई होप इट इज क्लियर टू यू. यस. फाइन. अब इनका क्या करें हम? तो इनकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है हमें. कैसे? हमारा जो मेन डायगोनल है, मेन डायगोनल का मतलब होता है फर्स्ट और लास्ट वैल्यू का मल्टीप्लीकेशन, दैट इज कॉल्ड मेन डायगोनल. सो इट इज 5 into 3. सो माय आंसर विल बी 1 into 5 into 3 is 15. मेन डायगोनल माइनस सेकेंडरी डायगोनल. आई रिपीट अगेन, जब आप कैलकुलेशन करोगे तो आपको मेन डायगोनल एलिमेंट्स का मल्टीप्लीकेशन करना है और सेकेंडरी डायगोनल वैल्यूज का मल्टीप्लीकेशन करना है और उनके बीच में माइनस साइन आएगा. सो दिस विल बी 9 into 6, दैट इज 54. आई होप दिस इज मच क्लियर टू यू नाउ. सेकेंड वैल्यू, इट इज -2 into. क्या है आपका मेन डायगोनल? यस यस, इट इज 4 into 3, दैट विल बी 12. और आपका सेकेंडरी डायगोनल क्या है? 9 into 8, दैट इज 72. अब धीरे धीरे आपको ज्यादा क्लियर होता जाएगा. थर्ड एलिमेंट क्या है आपका? 10. सो इट इज +10. यस. व्हाट इज योर मेन डायगोनल? Yes, your main diagonal is 4 and 6. So, 4 into 6, that is 24. And 5 into 8, that will be 40.
डोंट वरी इफ यू गेट द आंसर इन द माइनस वैल्यूज. इसका आंसर माइनस हो सकता है, जीरो हो सकता है, प्लस भी हो सकता है, पर मेथड आपको मेरे ख्याल से अब समझ में आ गया है. सो वेयर वर वी? 15 माइनस 54 इंटू 1, 12 माइनस 17 इंटू माइनस 2, 24 माइनस 40 इंटू प्लस 10. द आंसर्स दैट वी ऑब्टेन आर लाइक दिस. इट विल बी 1 इंटू माइनस 39, माइनस 2 इंटू माइनस 60, प्लस 10 इंटू माइनस 60. अब इनका मल्टीप्लीकेशन अगर हम करें, 1 इंटू माइनस 39 विल बी माइनस 39. Now, this is minus and this is minus. तो minus और minus का multiplication क्या हो जाएगा? Plus. So, 2 into 60 will be 120 plus and 10 into minus 16 is minus 160. In short, आपका answer आएगा minus 79. So, we make a box over here. Determinant का answer क्या आया हमारा? माइनस 79. अब अगर यही मैट्रिक्स 2x2 है तो बहुत सिंपल हो जाएगा. 2x2 में क्या होगा? दो रोज होंगी, दो कॉलम्स होंगे, मेन डायगोनल माइनस सेकेंडरी डायगोनल, आपका डायरेक्ट आंसर आएगा. मतलब 3x3 की तरह आपको ये कैलकुलेशन नहीं करने पड़ेंगे. 2x2 में आपको डायरेक्टली डिटर्मिनेंट का आंसर मिलेगा. ओके, सो हियर माई डिटर्मिनेंट इज माइनस 79. नाउ आई कैन प्रोसीड फर्दर, बिकॉज इफ आई वॉन्ट टू फाइंड आउट इनवर्स, ए इनवर्स इज एडजॉइंट ऑफ ए डिवाइडेड बाय डिटर्मिनेंट ऑफ ए. आप समझ गए होंगे कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना इंपॉर्टेंट है यहां पे, क्योंकि आपका डिटर्मिनेंट ऑफ ए कहाँ है? डिनोमिनेटर में, और डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए. अगर आप फ्रैक्शन में डिटर्मिनेंट जीरो रखोगे, यानी कि डिनोमिनेटर को जीरो करोगे या मिलेगा, तो आपका आंसर पॉसिबल नहीं है. दैट इज व्हाई वी फर्स्ट कैलकुलेट द डिटर्मिनेंट ऑफ ए and then we proceed further for the adjoint, जिसमें दो पार्ट है, एक cofactor का पार्ट है और एक है adjoint का पार्ट. Shall we continue with the same? Yes. So I was explaining you that A inverse is equal to adjoint A upon determinant A. जो example हमने लिया था उसका determinant क्या आया था? Determinant of A was माइनस 79. ये हमारा आंसर था. आगे बढ़ते हैं. पहले हम कैलकुलेट करेंगे कोफैक्टर ऑफ दिस मैट्रिक्स ए. कोफैक्टर हमने अभी जब डिटर्मिनेंट किया तब आपको बताया मैंने कैसे कोफैक्टर हम कैलकुलेट करते हैं. जिस रो और कॉलम में वो एलिमेंट सिचुएटेड है, उस रो और कॉलम को आप एलिमिनेट कर दो या इग्नोर करो. ठीक है, लेट अस स्टार्ट. को फैक्टर ऑफ ए इज इक्वल टू, नाउ व्हाट आई एम एक्सप्लेनिंग ओवर हियर इज जस्ट फॉर यू टू लर्न. एग्जाम में आप डायरेक्ट आंसर लिख सकते हो अगर आप कॉन्फिडेंट हो तो. अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं हो तो ये स्टेप करने के बाद आप आंसर करना. क्लियर? फाइन. वन का कोफैक्टर यानी आपको पहला रो पहला कॉलम इग्नोर करना है. एलिमेंट्स क्या रहेंगे? 5, 9, 6, 3. सो इट इज 5, 9, 6, 3. एलिमेंट टू के लिए क्या करोगे आप? पहला रो सेकेंड कॉलम. तो अगर पहला रो सेकेंड कॉलम इग्नोर करोगे तो इट विल बी 4, 9, 8, 3. It is 4, 9, 8, 3. 10 के लिए अगर करोगे तो पहला रो थर्ड कॉलम. सो इट इज 4, 5, 8 एंड 6.
Now this will be done for all the elements of the given matrix. मैंने 3x3 का एग्जाम्पल इसीलिए लिया है कि वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है. 2x2 बहुत ईजी है, आप इजिली कर सकते हो, पर 3x3 के लिए थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ता है. और जिसमें ज्यादा कैलकुलेशन है अगर वो हम करेंगे तो आपका कंसेप्ट जल्दी क्लियर हो जाएगा. फाइन, ओके. अब आता है एलिमेंट 4. 4 कहाँ है? 4 है फर्स्ट कॉलम और सेकेंड रो में. तो अगर फर्स्ट कॉलम और सेकेंड रो को आप इग्नोर करोगे तो क्या रहेगा? 2, 10, 6, 3. सो इट इज 2, 10, 6 and 3. क्लियर? 5 के लिए क्या होगा? सेकेंड रो सेकेंड कॉलम 1, 10, 8, 3. और 9 के लिए क्या होगा? सेकेंड रो थर्ड कॉलम. तो सेकेंड रो थर्ड कॉलम करोगे 1, 2, 8, 6 रहेगा. 1, 2, 8, 6 एंड देन कम्स द लास्ट रो. 8 के लिए करोगे तो फर्स्ट कॉलम थर्ड रो 2, 10, 5, 9. 2, 10, 5, 9. 6 के लिए करोगे सेकेंड रो सेकेंड कॉलम थर्ड रो. सो इट इज 1, 10, 4, 9. 1, 10, 4, 9. और 3 के लिए करोगे थर्ड रो थर्ड कॉलम. सो इट इज 1, 2, 4, 5. क्लियर? नाउ दिस स्ट्रक्चर विल गिव यू द कोफैक्टर ऑफ द गिवन मैट्रिक्स ए. करना क्या है हमें? मेन डायगोनल माइनस सेकेंडरी डायगोनल. सो दिस विल बी इक्वल टू, नाउ 5 × 3 = 15, 6 × 9 = 54. 16, 15 − 54. 4 × 3 = 12, 9 × 8 = 72. So it is 12 − 72. 4 × 6 = 24, 18 × 5 = 40. So it is 24 − 40. यहां पे आएगा 2 × 3 = 6 − 60. So 6 − 60. 3 − 80. और लास्ट में आएगा 6 − 16. और थर्ड रो में आएगा 2 × 9 = 18 − 50. 9 − 40 and 5 − 8. So the cofactors that we have calculated will now be multiplied with the sign, and the sign will be alternate signs. It will be plus minus plus minus plus minus plus minus plus. 3x3 मैट्रिक्स में आपका जो कोफैक्टर आएगा उस कोफैक्टर को आप साइन से मल्टीप्लाई करने के बाद ही आगे का स्टेप कर सकते हो, दैट इज एडजॉइंट. अब क्या होगा? साइन हमारे पास क्या है? प्लस. वैल्यू खुद क्या है? माइनस. प्लस और माइनस का क्या हो जाएगा? माइनस. आप ये ब्रैकेट इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई करोगे, यानी कि साइन को मल्टीप्लाई करोगे. माइनस और माइनस का क्या हो जाएगा? इट विल बिकम प्लस. ओके, प्लस एंड माइनस विल रिमेन माइनस. माइनस एंड माइनस विल बिकम प्लस. प्लस एंड माइनस विल रिमेन माइनस. माइनस एंड माइनस अगेन विल बिकम प्लस. Plus and minus will remain minus. Minus and minus will become plus. And plus and minus will remain minus. मतलब अब आप adjoint calculate कर सकते हो. Please don't forget to find this multiplication of the sign
with your cofactors. अब जो आपको मैट्रिक्स मिला है उसका आप ट्रांसपोज करोगे. ट्रांसपोज का मतलब क्या है? ट्रांसपोज का मतलब है आपके जो रोज हैं रिजल्ट मैट्रिक्स के वो बन जाएंगे कॉलम्स. सो नाउ इट विल बी एडजॉइंट ऑफ ए इज इक्वल टू, पहला रो क्या है आपका? -39, 60, -60. अब वो कॉलम बन गया है. सो इट विल बी -39, 60 and -60. आपका सेकेंड रो क्या है? 54, -77 और 10. वो कॉलम बन जाएगा. सो इट इज 54, -77 and 10. और आपका तीसरा रो क्या है? -32, 31, -3. वो तीसरा कॉलम बन जाएगा. सो इट विल बी -32, 31 and -3. तो ये हो गया आपका एडजॉइंट. अब आपके पास फॉर्मूला है वहां पे. व्हाट इज ए इनवर्स इक्वल टू? ए इनवर्स इज इक्वल टू एडजॉइंट ए अपॉन डिटरमिनेंट ऑफ ए. ये आपका एडजॉइंट है और आपका डिटरमिनेंट कहाँ है? ये है. इन दोनों का आप डिविजन कर सकते हो. सो नाउ योर ए इनवर्स इज इक्वल टू 1 upon -79 एंड दिस इज -39, 54, -32, 60, -77, 31, -16, 10 and -3. So what did we learn today? We learned the definition. What do we mean by matrix? ये आपका 7 mark का थ्योरी क्वेश्चन होगा. दूसरा क्या हमने सीखा? डिफरेंट टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस, मतलब वो आपका सेकंड थ्योरी क्वेश्चन हुआ 7 mark का. तीसरा हमने क्या सीखा? एडिशन और सब्सट्रैक्शन दो मैट्रिसेस के कैसे करते हैं, तो उसके लिए कंडीशन क्या होनी चाहिए वो भी हमने सीखा. और चौथा हमने सीखा अगर दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन करना है तो हमारे पास क्या कंडीशन होनी चाहिए. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, हाउ टू फाइंड आउट द इनवर्स. कैसे इनवर्स फाइंड करना है? एडजॉइंट ए अपॉन डिटरमिनेंट ए, और आपका डिटरमिनेंट ए 0 नहीं होना चाहिए. अगर उसको हम स्टैटिस्टिकल भाषा में कहे तो आपका डिटरमिनेंट ए नॉन सिंगुलर होना चाहिए. नॉन सिंगुलर का मतलब 0 नहीं होना चाहिए. अगर 0 है तो वो सिंगुलर हो जाता है और इनवर्स आप फाइंड नहीं कर सकते हो. सो आई थिंक दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू फोकस ऑन. 5 थ्योरी के क्वेश्चंस और उनके हिसाब से हमने एग्जांपल्स लिए, आपको सिखाया गया, मैंने सिखाया कि आप कैसे इन ऑपरेशंस को अप्लाई करोगे. आई होप यू आर क्लियर विद दिस. थैंक यू.